भगवान श्री कृष्ण जी अनन्य अन्य भक्ता ने अनंत सादर प्रणाम आज बारी है हमारे गुजराती भाई और बहनारी जो मैं पूरी कर ली हूँ और अब मैं मराठी भाषा में आप रे आगे पेश करू हूँ आज दिनांक सात सितंबर दो हजार चौबीस ने श्रीमद भगवदगीता जी रे अध्याय दो रे श्लोक अट्ठावन में प्रश्न ओ है कि वो कौन सा तरीका है जो आपको स्थित प्रज्ञ बना सकता है इस अट्ठावनवे श्लोक में भगवान श्री कृष्ण जी ने जो कहा है उसको आइए हम हरि नाम के जाप के साथ शुरू करें और फिर आगे इस गहराई से ज्ञान को समझकर अभ्यास करें मराठी मराठी जाप्रमाणे कासव आपले शरीर आत्मध्ये आकुंचित करून घेतो त्याप्रमाणे सर्व कर्मयोगी आपल्या इंद्रियांना इंद्रिय विशान पासून बाजूला करतो त्यावेळी त्याची बुद्धि स्थिर होते प्यारे भाई और बहनों हम सब जिस प्रकार हवा में सांस लेते हैं हवा को देख नहीं पाते उसी प्रकार काम क्रोध लोभ मोह अहंकार अज्ञान आदि अनंत बातें हमारे चारों तरफ हर समय घूमती रहती है ऐसे में प्रभु जी का ध्यान करना बहुत ही चैलेंजिंग काम होता है तो वो किस प्रकार से प्रभु जी ने व्यवस्था की है कि उनका भक्त उन तक आसानी से पहुंच जाए तो आइए इसको अपन मराठी भाषा में सुनते हैं जैसे कछुआ अपने अंगों को समेट लेता है वैसे ही जब कर्म योगी अपने इंद्रियों को इंद्रिय विषयों से हटा लेता है तब उसकी बुद्धि स्थिर होती है मराठी भाषा में उसको इस प्रकार कहा गया है मराठी जाप्रमाणे कासव आपले शरीर आत्मध्ये आकुंचित करून घेतो त्याप्रमाणे सर्व कर्मयोगी आपल्या इंद्रियांना इंद्रिय विषयांपासून बाजूला करतो त्यावेळी त्याची बुद्धि स्थिर होते त्याची बुद्धि स्थिर होते संगीत की भाषा में हे पार्थ जो कछुआ समेटे अंग चारों छोर से तिर बुद्धि जग यू इंद्रिया सिमटे विषय की ओर से ज्याप्रमाणे कासव आपले शरीर आतमध्ये आकुंचित करून घेतो त्याप्रमाणे सर्व कर्मयोगी आपल्या इंद्रियांना इंद्रिय विषयांपासून बाजूला करतो त्यावेळी त्याची बुद्धी स्थिर होते आओ।